नमस्कार, वेलकम टू गौरी किचन। आज मैं एक नया रेसिपी लेके आई हूँ। रेसिपी है, आज मैं चिकन लिए 4 पीस लेग पीस लिए है और बेबी कॉर्न लिए, शिमला मिर्च है, कांदा है, कांदा का पत्ता है, छोटा छोटा कांदा है क्योंकि ग्रेवी लेके चाहिए, टमाटो है, अदरक का पेस्ट, लहसुन का पेस्ट और थोड़ा सा विनेगर। और भी मुझे सामान चाहिए, बाद में मैं बता दूँ। मैं पहले अभी थोड़ा सा विनेगर वो दे रही हूँ, थोड़ा हल्दी दे रही हूँ, मिर्ची दे रही हूँ, आधा चम्मच अदरक का पेस्ट, आधा चम्मच लहसुन का पेस्ट, इसमें नमक दे रहे हो। इसमें मुझे ज़्यादा चीज़ नहीं देने का क्योंकि मुझे फ्राई करना है, ज़्यादा मसाला देंगे तो जल जाता है। मेरा हो गया अभी मैं फ्राई कर लूँ। मैं कढ़ाई पहले बैठा दिया, तेल भी डाल दिए थे, गरम हो गया। अभी मैं चिकन दे रही हूँ, थोड़ी बार में फ्राई करना है। गैस मेरा स्लो है, मैं दे दिए। अभी मैं इसको कवर करती हूँ 10 मिनट तक पकने दे। मेरा 10 मिनट हो गया, मैंने अभी इसको बंद कर दिया। मेरा हो गया पलटी। अभी मैं फिर से कवर करूँ और 5-7 मिनट फिर से कवर करूँ। 5-7 मिनट हो गया और मैं फिर से इसको पलटी कर लूँ। इसमें अभी ढक के खराब करते हैं। अच्छी तरह से फ्राई होंगे तो खाने में टेस्ट भी आता है, अच्छा भी लगता है। इसे मैं कवर करके रखती हूँ। हो गया मेरा फ्राई, फिर भी गया पूरा निकाल गया। अभी मैं निकाल दी। अभी मैं निकाल दी, फ्राई हो गया। मैं अभी जो चिकन फ्राई किए थे उसमें तेल बचा हुआ, तो उसी में मैं ग्रेवी बना रहा हूँ क्योंकि तेल में ज़्यादा ही डाले थे, इसीलिए कांदा डाल दो। मैंने दिन से कांदा लिए, मैं थोड़ा से 2 इलायची, 3 लौंग, थोड़ा सा कांदा फ्राई हो गया। अभी मैं केक करके मैंने 1 चम्मच लहसुन का पेस्ट,
आधा चम्मच अदरक का पेस्ट, थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा मिर्ची, धनिया, टमाटो दे दो, हो गया। ये डाल दो शिमला मिर्च, डाल दो कांदा, बेबी कॉर्न, नमक, मैं भी जीरा का पाउडर दे दूँ, क्योंकि भुना हुआ इसलिए मैं लास्ट में दे रही। मैं अभी कवर करके रख देती, थोड़ा पकने दीजिए। मुझे ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, क्योंकि इसके अंदर मैं बस चिकन डाल दूँ, कलर भी कितना मस्त है। मैं भी इसमें पानी डाल दूँ, थोड़ा सा पानी डालना है मुझे, ज़्यादा नहीं डालने का। मस्त हो गया अभी। मैं अभी आधा चम्मच गरम मसाला दे रही हूँ, देने के बाद और भी मैं 10 मिनट पकाऊंगी। मुझे इसमें ग्रेवी नहीं बनाने का, इसलिए मैं पूरा सूखा बना रही हूँ। और 2 मिनट में रख देती हूँ। मैं अभी थोड़ा गोलमरीच कूट के रखा है और थोड़ा ऊपर से मैं दे रही हूँ। और थोड़ा प्याज का पत्ता, बस मेरा हो गया। मैं अभी गैस बंद कर दूँ। मेरा बन के रेडी है।